अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पाक बाट जोन। उम्मीद आप सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे, फिट फाट होंगे, मज़ों में होंगे। लेकिन जो नए दोस्त हैं चैनल पे, उनसे यही रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें, ग्रुप्स के अंदर शेयर किया करें। तो आज की वीडियो का एक मेन टॉपिक ये था कि काफ़ी भाइयों को मुझे काफ़ी दिनों से मैसेज आ रहे थे कि भाई जो आपके प्लास्टिक फ्लोर हैं उसके अंदर रेड कलर, ब्लू कलर, ग्रीन कलर भी लेके आए। तो हमने उनकी फरमाइश पे जो है स्पेशल जो है कस्टमाइज कलर तैयार करवाए हैं। अगर किसी भाई को चाहिए होंगे वो मिल जाएंगे, ठीक है जी। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले ये कलर है, ये थोड़ा रेड कलर में ये काउंट होगा, ठीक है जी। ये रेड, इससे बहुत ज़्यादा डार्क रेड कलर नहीं आएगा, ये कलर में रेड में काउंट होगा जी। ये कलर आया, ठीक है जी, ये रेड कलर आया। और इसके अंदर ये ब्लू कलर आया, ठीक है जी, ये ब्लू कलर है। पहले इसकी प्राइस थी 230 रुपये, ठीक है जी। हम 230 रुपये में सेल कर रहे थे, लेकिन अभी थोड़ा सा मटेरियल ज़रा महंगा होने की वजह से अब हमने इसकी प्राइस थोड़ी इंक्रीज़ कर दी है। अब जिसको भी ये चाहिए होगा ये 240 रुपये का हम देंगे। मैं 250 रुपया नहीं कह रहा, सिर्फ 240 रुपये में आपको ये एक पीस मिलेगा। और इसका साइज़ जो है वो फुट बाय फुट का इसका साइज़ होता है, ठीक है जी। और ये एक दूसरे से कनेक्ट हो जाता है। पीछे से भी इसका ये देख रहे हैं, ये इसके हुक बने हुए हैं, ये इसके हुक बने हुए हैं, इसके अंदर पैनल फंस जाता है। और बड़ी ही पायदार और मजबूत चीज़ है। और आप इसके ऊपर बकरियों को खड़ा करें, बकरों को खड़ा करें, मुर्गियाँ हों, कुत्ते हों, बिल्लियाँ हों, कबूतर हों, जो मर्जी हो, बड़ी मजबूत चीज़ है। ज़रा ये नीचे कैमरा मार के दिखा दें, ये देखें, जैसे मर्दे इसके ऊपर आप जंपिंग करें, जो मर्जी करें, ये जो है ना आपका फ्लोर जो है ना ये टूटेगा नहीं, ठीक है। और ये देखें, ये रेड कलर भी है, ब्लू भी है, येलो भी है, ब्लैक भी है। इधर भी आपको मार के सारा ये दिखाएं ज़रा, ग्रीन कलर पड़ा हुआ है, ब्लैक कलर पड़ा हुआ है, रेड कलर है, येलो कलर है, ये आपको कलर मिल जाएंगे। और जो ये फ्लोर है ना इसकी, ये देख रहे हैं लोग कई दफ़ा क्वेश्चन करते हैं भाई इसकी ज़मीन से कितनी ऊंचाई है। ये ज़मीन से देखना 2 इंच से कम से कम 2 इंच है, 2 इंच से ज़्यादा ही होगा, 2.25 लगा लें या 2 इंच कर लें आप। ये इसकी हाइट है ज़मीन से, जो ये ज़मीन जिसके ऊपर मैं इस टाइम फ्लोर के ऊपर खड़ा हूँ। और ये देख लें कितना मजबूत है, जिस तरह मर्जी आप इसके ऊपर चलें फिरें, जंपिंग करें, ये टूटेगा नहीं। ठीक हो गया दोस्तों। ये 2 कलर आए थे, रेड और ब्लू। ग्रीन तो ऑलरेडी हमारे पास है, तो मैंने कहा चलिए आप लोगों के साथ शेयर कर दें। और उसके अलावा जो है ज़रा ये ग्रिट वाला सेक्शन दिखा दें। ये देखें, हमारे पास हर किस्म के अल्हम्दुलिल्लाह वेलकम पाउडर, ग्रिट है और सफूफ़े सेहत वाला ये पाउडर है, ठीक है जी। हर किस्म की आपको ग्रिट मिल जाएगी हमारे पास से, कैल्शियम पाउडर मिल जाएंगे। इधर दिखाएं, ये 7 सीज़ कोल्ड लीवर ऑयल है। आज आपको पता है मौसम चेंज हो रहा है, दाने के ऊपर लगा के देते हैं। पावर प्लस का बेशुमार स्टॉक पड़ा है, B12 बेशुमार पड़ा है। उसके अलावा आपको पता है हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह हर किस्म की इंपोर्टेड मेडिसन है, पाकिस्तानी मेडिसन है। और ये नेस्टिंग बाउल है। और आपको पता है कि जो हमारे सर्दी तो अभी लाहौर में उस शिद्दत से नहीं आई, लेकिन जो KPK वाला एरिया है वहाँ से काफ़ी भाइयों को मैं ऑर्डर भेज चुका हूँ। ये हमारे हीटिंग बल्ब है, ठीक है जी। ये हीट बल्ब है, ये 900 का आपको मिलेगा, 150 वाट का ये बल्ब है। और बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, इंफ्रारेड बल्ब कहते हैं, इसकी शुआएँ निकलती हैं तो बर्ड्स को जो है ना वो हीट प्रोवाइड करती हैं। तो आप सबसे यही रिक्वेस्ट है यार, वीडियो को लाइक किया करें, अच्छी लगा करें, तो चैनल को भी सब्सक्राइब किया करें। और नंबर मेरा 0301 9452 कार्गो हमारी ऑल पाकिस्तान है। और उसके अलावा जो है आप जो शॉप की लोकेशन है लाहौर समनाबाद, दूसरा गोल चक्कर है। और उससे आगे आएंगे गोगा नगीबिया मुर्ग चने वाला, साथ ही गली के अंदर हमारी राइट साइड पे शॉप मौजूद है, ठीक है दोस्तों। तो ये एक नई प्रोडक्ट आई थी, तो मैंने कहा चलिए आप लोगों के साथ शेयर कर दें। और किसी भाई को किसी भी किस्म की एसेसरीज चाहिए हो, मेडिसिन चाहिए हो, शॉप पे विज़िट करें, या ऑनलाइन घर बैठे मंगवानी है तो कॉल और मैसेज करके व्हाट्सएप पर रब्ता कर लें। इंशाल्लाह आपको डोर स्टेप पे आपको चीज़ मिल जाएगी। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।